गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, करेंसी डेली एनालिसिस पे आप सभी का स्वागत है। आज है 3rd of March 2023। आइए देखते हैं कि ओवरऑल ओवरनाइट में क्या क्या एक्टिविटीज हुआ है और यहां से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओवरनाइट पे यूएस जॉब्स डेटा अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स काफी बेटर देन एक्सपेक्टेड आया है। द डॉलर स्ट्रेंथन ऑन थर्सडे आफ्टर अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स पॉइंटेड टू स्टिल स्ट्रॉन्ग US jobs market and other data showed growing labor costs, indicating the Federal Reserve has further to go in raising interest rates to tame inflation. उसके ऊपर क्या हुआ कल, डॉलर इंडेक्स आपका 104.39 से 105.18 तक गया, अभी है 104.85। देखने वाला बात क्या है, देखने वाला बात यही है कि 24th of February को जो एक अपमूव दिया था 205.32, देयर बाई इट फेस्ड एन इमीडिएट रेजिस्टेंस ऑफ 105.20 से 105.70। इस एरिया पे रेजिस्टेंस लेने के टाइम पे RSI अबोव 60 गया था, 268.5 टू बी प्रेसाइज। उसके बाद प्राइस इज फेसिंग रेजिस्टेंस इन द जोन and RSI came down below 60 at 55.22, and thereby as of now at the moment it is trying to take resistance at 60. If it is confirmed by today, how it will be confirmed? If today's dollar index ka jo candle hoga, it's a negative candle, agar is step pe ek negative candle hota hai something like this, in such a case RSI will come down from after taking resistance at 60, it may come down towards 55 or low. In such a case, the resistance in terms of the price action and the resistance in terms of RSI will both coexist together, and thereby dollar index will come down, will soften further. लेकिन उसके लिए हमें आज का जो price action होगा एक negative candle होना चाहिए। अच्छा होगा अगर कल का बुलिश कैंडल को टोटली एनगल्फ कर दे, इफ सो दैट विल बी द बेस्ट केस सिनेरियो फॉर डॉलर इंडेक्स टू मींस फॉल फ्रॉम करेंट लेवल। अभी देखते हैं डॉलर रुपी में काफी सॉफ्टनेस देखा गया है, अभी है 82.36। यहां पे क्या हुआ, द इंपॉर्टेंट थिंग इज दिस वन, रेंज शिफ्ट, RSI took resistance at 60, thereby confirming a confirmed resistance. तो आप देखोगे इस level से 27 February onwards I was little bit bearish and I was waiting for the range to break down. क्या range था, 82.40-80 on the lower side and 82.90-83 on the higher side. इस range को breakout के लिए इंतजार कर रहा था, जितना ज्यादा consolidation उतना ही ज्यादा breakout. That being the case, there are higher possibilities कि डॉलर रुपी may move towards 82.00 and 81.50. लेकिन the million dollar question is the invisible hands. क्या invisible hands 82.30 levels में आके फिर उसको दोबारा 82.5060 के ऊपर लेके जाएगा, हमें देखना है। अगर उनका presence रहेगा लोअर लेवल पे, इन सच ए सिनेरियो रुपी 82.50 लेवल नहीं आएगा, बट इफ दे अलाउ रुपी टू प्ले इट्स ओन गेम विदाउट एनी सॉर्ट ऑफ इंटरवेंशंस, देन डेफिनेटली डॉलर रुपी इज हेडिंग टुवर्ड्स फर्स्ट 82 एंड देन 81.50 लेवल्स। सो हमें इंतजार रहेगा इनविजिबल हैंड्स का प्रेजेंस और एब्सेंस का, क्या होगा हमें कुछ पता नहीं, because some actions in someone else hand. GBP dollar kal ek acha khasa sell off dekha gaya, it traded in between 1.2036 and 1.1924. ye continuously is level pe break karne ke liye bar bar prayas kar raha hai. So and also one more thing is RSI, आप देखो कितने बार इट इज ट्राइंग टू टेक सपोर्ट एट 40,
Just look at the number of attempts it is making to break below your 40 level. लेकिन हो नहीं रहा है. That being the case, यहाँ पे अच्छा खासा consolidation हो रहा है. Consolidation के बाद हमें देखना है कौन जीतेगा. जो defend कर रहा है GBP dollar को further go down के लिए, will they win? और जो यहाँ पे इसको sell कर रहे हैं to bring it down further lower, a tussle between the buyers and the sellers. ये जो tussle है, ये जो fight है, कौन जीतेगा, कौन जीता या कौन हारा, ये हाँ आने वाले समय में हमें देखना पड़ेगा. As of now, dollar index अगर नीचे आ जाता है like this, एक negative candle बना देता है, in such a case GBP dollar ऊपर आ जाएगा. One more attempt to challenge and break down below this level will fail in such a case. So क्या होगा क्या नहीं होगा हमें कुछ पता नहीं. हमें सिर्फ इंतजार होगा प्राइस एक्शन का. प्राइस एक्शन क्या बोलता है, क्या buyers are able to defend and buy it back, push it upward, or the sellers win the game. GBP INR पे भी अच्छा खासा सेल ऑफ देखा गया. इट ट्रेडेड इन बिटवीन 99.31 एंड 98.25. यहाँ पे देखने वाला बात, ये जो सपोर्ट लेवल था 98.70 के आसपास का, उसको ब्रेक डाउन कर चुका है नीचे की तरफ. व्हाट नेक्स्ट, कल का जो लो है उसके लो के नीचे आज ड्यूरिंग द डे नीचे ट्रेड करना चाहिए. देन एंड ओनली देन फॉलो थ्रू will be confirmed and GBP INR is expected to move further down. Price action awaited. Euro dollar kal yahan pe ek acha khasa resistance mila. Kahan pe mila? Location is more important. The location is at center band of the Bollinger band and it traded in between 1.06 72 and 1.0576. One biggie का एक downward movement from the top. That being the case, हमें अभी देखना है जो immediate support है, ये वाला level क्या है, ये 1.0550. इसके नीचे breakdown करता है या नहीं. अगर ये इस support level के नीचे breakdown करता है, then RSI will break below 40. क्या ये होगा? Is it so? We need to wait and watch. लगता है कि ये 40 या 40 के आसपास सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर सकता है. प्राइस के हिसाब से उसका कंफर्मेशन कैसे मिलेगा, अगर आज या मंडे का कैंडल अगर एक ग्रीन कैंडल बनाता है समथिंग लाइक दिस, इस टाइप का अगर एक बुलिश कैंडल बनाता है और कल का जो नेगेटिव कैंडल है, कल का जो रेड कैंडल है उसके हाई के ऊपर क्लोज दे देता है, आइदर टुडे ऑन फ्राइडे और मंडे. अगर इस टाइप का एक फॉर्मेशन होता है तो कन्फर्मेशन होगा कि ये 40 के आसपास आरएसए सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है. इन सच केस वी मे एक्सपेक्ट हायर लेवल्स. अभी आते हैं यूरो आयनर. यूरो आयनर पे भी कल एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखा गया एंड ही ट्रेडेड इन बिटवीन 88.08 एंड 87.12. दैट बीइंग द केस, व्हाट नेक्स्ट. अभी देखो कि इमीडिएटली एक सपोर्ट लाइन के आसपास बार बार टेस्ट कर रहा है. आप अगर मेरा प्रीवियस डेली एनालिसिस देखोगे तो वहां पे एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन था, क्या ये आरएसआई 40 के नीचे क्लोज देता है. इस लेवल से मैं बोल रहा था, क्या दे रहा है. अभी भी द मिलियन डॉलर क्वेश्चन इज, क्या आर एस आई 40 के नीचे क्लोज देगा और इट विल टेक सपोर्ट हियर एंड मूव हायर. हमें देखना पड़ेगा. पहला ये सपोर्ट लेवल है 87.32 जहां पे करंट प्राइसिंग है, क्या उसको ब्रेक करता है. उसको अगर ब्रेक करता है तो इमीडिएट जो मेजर सपोर्ट होगा वो होगा 86.75 से 87.00. डॉलर येन क्या बोलता है. डॉलर येन में कल एक अच्छा खासा अप मूव देखा गया. ये ट्रेडेड हाई 137.10, अभी है 136.52. सो यहाँ पे प्राइस थोड़ा डेली प्राइस एक्शन पे बुलिशनेस बरकरार है. सो एनी डीप इफ वी आर गेटिंग बाइंग अपॉर्चुनिटीज वी शुड बाई अंटिल एंड अनलेस आरएसआई फॉल्स बिलो 60. एनआईएनआर पे भी अच्छा खासा सेल ऑफ दिख रहा है.
कल ये लो मारा है आपका 60.16, इमीडिएटली एक सपोर्ट जोन है, बड़ा जोन है, दैट इज 59.50 से 60.50 के बीच में, ये एक इमीडिएट सपोर्ट जोन है। आने वाले दिनों में इस जोन को ब्रेक डाउन करता है या यहाँ पे कंसोलिडेट करने के बाद सपोर्ट लेके क्या ये ऊपर जाता है, हमें देखना पड़ेगा। अगर ये यहाँ पे कंसोलिडेट करके फिर ऊपर जाता है, इन सच ए केस वी मे एक्सपेक्ट वी मे सी सम सेल ऑफ इन डॉलर येन। अभी आते हैं डॉलर कैंडी पे। डॉलर कैंडी क्या हो रहा है अभी, ये 1.35 से 1.37 के बीच में कंसोलिडेट कर रहा है, काफी कंसोलिडेट किया ऊपर जाने का, 1.37 टेस्ट कर नहीं पाया। अभी का जो इंडिकेशन है, इंडिकेशन ऑन आरएसआई टर्म्स क्या हुआ, ये अबव 60 सस्टेन करने का प्रयास किया फॉर पिछले कुछ दिनों में, बट इट फेल्ड। एंड अभी का जो आरएसआई है इट इज एट 58.38, सो हमें देखना है क्या ये 60 आरएसआई पे रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ आता है या नहीं। अगर ये नीचे की तरफ आता है तो ये इट विल ट्राई टू ब्रेक, ट्राई टू टेस्ट 1.35, 1.355 टू ब्रेक एंड नीचे की तरफ आने का प्रयास कर सकता है। क्या ये होगा हमें देखना पड़ेगा। ऑसी डॉलर कंसोलिडेशन मोड में है, ये आपका पिछले 4-5 दिनों से एक ही लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है। अभी देखोगे डेली बिलो 640 है। अभी इसको अगर फर्दर नीचे आना है तो आरएसआई करंट लेवल से फर्दर डिप होना पड़ेगा। क्या ये होगा तो आपको यहाँ पे देखना है, इंतजार करना पड़ेगा क्या आरएसआई 40 पे रेजिस्टेंस लेके नीचे आता है या ऊपर की तरफ ही चला जाता है। अगर आरएसआई ऊपर की तरफ चला जाता है टुवर्ड्स 50-55 इन सच केस ये कंसोलिडेशन करके सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा। अगर ये ऊपर जाता है तो इमीडिएट जो रेजिस्टेंस होगा वो होगा आपका 0.6820 के आसपास। नेक्स्ट आते हैं सीएनएच। सीएनएच अभी है 6.90, सीएनएच अभी है 6.90। यहाँ पे आप देखोगे आफ्टर हिटिंग ए रिसेंट स्विंग हाई एट 6.98 ये फेल डाउन किया, कहाँ तक किया 6.86, फिर कल एक अच्छा खासा बुलिश कैंडल देखा गया। बुलिश कैंडल का रेस्ट कहाँ पे किया, ये रेस्ट किया, ये जो ट्रेंड लाइन पहले का सपोर्ट था वहाँ पे टेस्ट करके फिर अभी नीचे आने वाला है। अगर ये आज का जो करंट कैंडल है एक नेगेटिव कैंडल बनाता है समथिंग लाइक दिस, देन सीएनएच में और फॉल एक्सपेक्ट। ऑल्सो आप आरएसआई देखो ट्राइंग टू टेक रेजिस्टेंस एट 60 आफ्टर मूविंग हाई टू 73, दैट बीइंग द केस यहाँ पे आपका एक रेंज शिफ्ट फॉर्मेशन हो रहा है। एंड अगर ये कन्फर्म हो जाता है, यानी आज का कैंडल या आज और मंडे दो दिन का नेगेटिव कैंडल कल के यानी थर्सडे के 2 मार्च के कैंडल के लो के नीचे क्लोज दे देता है तो ये रेंज शिफ्ट कंफर्म हो जाएगा। इन सच केस सीएनएच में एक अच्छा खासा हम सेल ऑफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कंफर्मेशन नीडेड। यूके ऑयल 84.40 कंसोलिडेशन, कल एक डोजी कैंडल स्मॉल बोली कैंडल फॉर्म हुआ है। सो यहाँ पे बेसिकली ये जो रेंज है 89 ऑन द हायर साइड 79 ऑन द लोअर साइड इसके बीच में ही मूव कर रहा है। जब तक ये इधर से ब्रेकआउट नहीं करता है तब तो कभी ऊपर कभी नीचे। यूएस ट्रेनेट हजारी 4.05 अच्छा खासा अप मूव कल देखा गया, ये लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ गया है एंड ट्राइंग टू टेस्ट द रिसेंट स्विंग हाई ऑन 21st of October, ये लेवल को टेस्ट करने के लिए पहुंच रहा है बिकॉज द लॉट मेनी इकोनॉमिक डेटा इन यूएस is suggesting that US Fed is trying to raise more hikes than the market is anticipating. RSI is also in bullish mode. So possibilities hai upar jane ka, lekin hame price ko nazar rakhna padega. So currency daily analysis abhi ke liye itna hi. Aasha karta hu ye presentation aapko acha laga hoga. Wishing you all a nice day. Thank you and bye.